सिंह साहब ये मेरा सौभाग्य है कि आज आपके सामने मुझे कुछ कहने का अवसर मिल रहा है बहुत ही आदरणीय डायरेक्टर साहब जिनके आने से भाषा विभाग का नक्शा बदला हुआ जाता है और एक और खास बात कि बहुत दिनों के बाद भाषा विभाग को तो एक ऐसा डायरेक्टर मिला है जो चुकोटी का साहित्यकार मैं भाषा विभाग को भी बधाई देता हूँ आज का जो विषय है तो तो नहीं। तो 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 तो। मैं कल कहना चाहूँगा भी रिलीजियस ग्रंथ लिखे गए चाहे वो रिगवे था चाहे उसके बाद बौद्ध जैन या गुरबाणी जो जितने भी ग्रंथ लिखे गए तो वो सब लोक भाषा लिखे गए लोग बोल चाल की भाषा ऋतवे की आशा का वैदिक भाषा कहते बिल्कुल ठीक है वैदिक तो के, भाषा है ओके उसके अंदर वेद लिखे गए हैं लेकिन वो भाषा उस टाइम के लोका की बोलचाल की भाषा थी और भाषा का एक रूप का देवी रहता अगर अपन अच्छे सवा सौ साल की पंजाबी कहीं देख लेंगे सवा सौ साल पुरानी पंजाबी किताब को कट के पढ़िए या हिंदी की किताब कट के पढ़िए आज की पंजाबी की किताब पढ़िए दोनों चो जो भी नुकसान तो है अंत है हजारा साल का फर्क है भाषा कितनी नवी नहीं बनती कोई फैक्ट्री से क्रिएट नहीं होती है ये विकसित होती है वैदिक भाषा उस टाइम बोल की भाषा थी इस करके वैदिक भाषा च उस टाइम वेदा की रचना हो और एक हो चीज है कि वेदा की रचना भी एक पीरियड से हुई काफी हजार साल के पीरियड में हुई है उनकी अपनी भाषा में भी अंतर आता है और उपनिषद तक पाशा पहुंच जाता है पदरपेंसी। ये देखिए व्याकरण के पंडित हैं, उन्होंने बड़ा जोर लाया कि पाशानों बन के रख दिए। आन्तरिक ने भी व्याकरण दिखिया, व्याकरण बड़े-बड़े होन भी ये दिखो, गलतियां करते नहीं हैं, इत्यादि में वहाँ चित्र है व्याकरण अपना जो लाते रहे व्याकरण लिखने वाले जिन्होंने व्याकरण लिखता को भाषा व्याकरण के मुताबिक आंधी भी गई उस किताबा लिखिया भी गई लेकिन भाषा एक ऐसी नदी थी जिसका प्रवाह कदे रुकया नहीं और वो वैदिक भाषा ही पहला काली बनी प्राकृत बनी एक गुरबाणी की भाषा थी कोई भी तेरी भाषा है और अगर अपन देखें कि गुरुवाणी की भाषा अच्छी दी पंजाबी यह कह रहा है कि अगर आज का पंजाबी बोलने वाला है तो गुरुवाणी में समझ भी नहीं सकता संस्कृत वाला का थोड़ा बहुत समझने का क्योंकि उसकी बैकग्राउंड है मैं

संस्कृत रूप से करी है व्युत्पत्तियां करी हैं निर्वचन करे हैं पर काम से अपन ये कह सकते हैं कि गुरबाणी के, के संस्कृत है लेकिन गुरबाणी उस पाठशाला है जो संस्कृत से विकसित होकर आई है और उन्हीं सुन रहे थे कीर्तन सुन रहे थे परसेंट शब्द ऐसे थे जेड संस्कृत के मिलते-बिलते मिलते होया मिल करते हैं करता कि संस्कृत का शब्द थे संस्कृत ही संस्कृत बोले, बोले सो निहाल, सक्षी अकार, सक्षी अकार। सक्षी अकार का का अरे संस्कृत है, तो सत सत सक, क्या मतलब है? सत जो करता है जो तो अटैक्टिस्ट अटैक्टिस्ट करता है सत नहीं होया सत्य वो है जो पहला भी था आज भी है और आने वाले समय में हमेशा रहेगा कौन कहता है त्रिकाल सत दिन कहते हैं वो है, है सत्य और वो सत्य कौन है, है वो सिर्फ भ्रम है जिन्हें अपन बाय गुरु सत्य श्री सी मैंने शोभा उन तो शोभा ना किसी पद्दे की भी होती है किसी जगह की भी होती है लेकिन वो शोभा टेम्परेरी फेज है मैं जवानी में खासी सोना हूं होना पर गुण करना तो बुरा हो गया हाँ सब कुछ का सबका बदल जाए तो वो सुंदरता नहीं है सुंदरता है असली आनंद आनंद और वो आनंद कहा है वो ब्रह्म के अंदर है यार, उसी दुनिया के जितने भी तुम बढ़िया खीर खाओ जब तक खीर खा रहे हैं स्वाद आ रहे हैं खीर खत्म होगी तो स्वाद खत्म हो गया इसके अलावा उससे दुख भी पैदा होता है दर्शन की कर दिया पानी करते हुए तर्क करते वो जो आनंद है वो टेम्परेरी है और जो ब्रह्म का आनंद है जो वागुरु की अनुभूति का आनंद है वो हैरी नहीं है वो स्थायी आनंद है अकाल जो काल की सीमा में नहीं बच सकता जो शुरू से था इसका पहली कैसे थे डेट में फिक्स कर सकते कि उस डेट से शुरू होया अज भी है और आने वाले समय में भी हमेशा रहेगा अगर आप तो महामंत्र पढ़िए के का सतना इसके अंदर जितने भी शब्द हैं वो सारे शब्द अंदर मोल सकते हैं एक भी शब्द ऐसा नहीं है जिसका मूल संस्कृत ना हो तो गुरु ग्रंथ साहब संस्कृत में है।, पर ये रूप रही है और गुरु ग्रंथ साहब के समय में जो संस्कृत का रूप था उसमें गुरु ग्रंथ साहब उसको गुरु ग्रंथ साहब की भाषा कहेंगे और अगर हम सोचें के गुरु ग्रंथ साहब से लेकर अब तक भाषा का गति रूप है वो भी बिल्कुल नहीं है आज गुरु ग्रंथ साहब को समझना उतना ही मेहनत का काम है जितना मेहनत का काम वेदों को समझना है लेकिन दोनों ब्रह्म की व्याख्या करते हैं और आत्मा को परमात्मा से जो कुदरते सब धंधे इतनों तो सब जग उठाया कहाँ से आया वो जो नोर है ना वही सत है वही श्री है और वही आर है समय काफी हो गया है मैं नहीं चाहता कि मैं अपना लेक्चर ज़्यादा लंबा करूं। हाँ ये जरूर पता कहना चाहूँगा कि संस्कृत आज भी जीवंत भाषा है संस्कृत में आज भी आज के युग के अनुसार साहित्य लिखा जा रहा है मैं सिंह साहब को भेंट करने के लिए एक पुस्तक लाया हूँ वो अम्बेडकर के जीवन पर भी विषय आज का है मैंने मूल संस्कृत में दस पुस्तकें लिखी लेकिन रामायण महाभारत पुराण इनकी कथाओं को एक भी पुस्तक में आधार नहीं बनाया मैंने वर्तमान विषय को लेकर आज की समस्याओं को लेकर संस्कृत में उपन्यास लिखे और उन उपन्यासों में मुझे बहुत कुछ मिला साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला वो सिर्फ वर्तमान विषय पर लिखे गए संस्कृत के उपन्यास पर मिला मैं अपना सौभाग्य मानता हूँ कि मुझे शीर साहब के साथ बैठने का मौका मिला और मैं आ, इनको अपनी एक पुस्तक भेंट करना चाहता